आज का जो हमारा प्रैक्टिकल है ये है वैक्यूम करना, रेफ्रिजरेटर को वैक्यूम करना, ठीक है ना। तो वैक्यूम करने के लिए जैसा कि हमने इसी कंप्रेसर के अंदर, इसी रेफ्रिजरेटर के अंदर पिछली वीडियो के अंदर प्रेशर भर के लीक टेस्टिंग की है, तो इस वीडियो में वैक्यूम का तरीकाकार बता रहे हैं। तो वैक्यूम बेसिकली करना जो है वो सिस्टम के अंदर खला पैदा करना है, क्योंकि जब सिस्टम हमारा वर्क करता है तो इसके अंदर गैस चार्ज की जाती है, तो गैस सर्कुलेट करती है, तो कंडेंसर के अंदर आकर उस गैस ने वेपर से लिक्विड में तब्दील होता है, मतलब कंडेंस होना होता है, तो कंडेंसिंग का अमल इसका होता है। लेकिन मुख्तलिफ गैसों का कंडेंसिंग टेम्परेचर मुख्तलिफ होता है, तो सिस्टम में चार्ज की यानी जो रेफ्रिजरेंट होती है R134, जैसे ये कंप्रेसर हमारा R134 का है, तो R134 का जो कंडेंसिंग टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से वो आसानी से कंडेंसर के अंदर थोड़ा सा उसको ठंडा करने के बाद वो कंडेंस होकर कंडेंसर के आउटलेट तक जब फिल्टर तक पहुँचती है तो वो लिक्विड फॉर्म में तब्दील हो चुकी होती है, ठीक है ना। तो अगर सिस्टम के अंदर नॉन कंडेंसेबल गैसें जैसे क्योंकि एयर जब हमारी ये हमने यहाँ से लेंथ खोल ली तो अंदर से हमने प्रेशर भरा हुआ था, तो प्रेशर निकल गया, लेकिन इसके अंदर एयर इस टाइम मौजूद है पूरे सिस्टम के अंदर। तो एयर जो है वो मुख्तलिफ गैसों का मजमूआ है, जैसे हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नमी के मुरक्कबात, तो इस तरह से इथेन वगैरह, मीथेन, ये मुख्तलिफ गैसों का मजमूआ होती है। तो सारी गैसें थोड़ी थोड़ी हवा के अंदर शामिल होती हैं, तो वो सिस्टम के अंदर मौजूद हैं। तो हर गैस का जो कंडेंसिंग टेम्परेचर है वो मुख्तलिफ होता है, तो इन तमाम गैसों को, नमी के ज़रात को सिस्टम से बाहर खारिज करना ज़रूरी होता है। अगर हम खारिज ना करें तो जो गैसेज़ हैं वो कंडेंसर के अंदर और फ्रीजर के अंदर जाकर हेड प्रेशर बढ़ने का सबब बनती हैं। लेकिन जो नमी के ज़रात होते हैं, तो जैसे ही हमारा जो है रेफ्रिजरेंट जो है वेपोरेटर के अंदर जाकर खुलती है, जहाँ से कूलिंग स्टार्ट होती है, तो जो नमी के ज़रात अगर सिस्टम के अंदर मौजूद हो तो जैसे ही वेपोरेटर के उस पॉइंट पर पहुँचेंगे तो फ़ौरन वहाँ पर, क्योंकि टेम्परेचर जो होता है माइनस में होता है, तो वहाँ पर जमकर फ़ौरन फ्रीज़ हो जाते हैं, जिससे सिस्टम हमारा जो है वो चोक हो जाता है, मतलब वहाँ पर ट्यूब जो है वो बर्फ़ की वजह से ब्लॉक हो जाती है, नमी के ज़रात जम जाने की वजह से, जिससे गैस की सर्कुलेशन नहीं होती, तो फिर कूलिंग होना बंद हो जाती है। तो इसलिए इन तमाम चोक होने से बचने के लिए सिस्टम को, सबसे पहले हम सिस्टम को वैक्यूम करते हैं, ताकि सिस्टम की कारकर्दगी मुतासर ना हो और सिस्टम बेहतर कारकर्दगी से अंजाम दे सके, ठीक है ना। तो इसके अंदर सबसे पहले हम जो है ना वाल टाइट करेंगे। तो इस वाल के लगाने का फ़ायदा ये होता है कि जब वैक्यूम मुकम्मल करने के बाद सिस्टम में गैस चार्जिंग करेंगे, तो वैक्यूम मुकम्मल करने के बाद फ़ौरन हम गैस चार्जिंग शुरू कर देते हैं। तो मतलब वैक्यूम जब हमने मुकम्मल कर दिया होगा, तो गैस चार्जिंग करने के बाद जब एंड पर हम यहाँ से गेज उतारेंगे, अगर वाल नहीं लगा होगा तो सारी गैस हमारी निकल जाएगी, ज़ाया हो जाएगी। उससे बचने के लिए पहले हम जो है यहाँ पर वाल टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद फिर यहाँ पर हम गेज लगाएंगे। गेज की लेंथ जो है उसकी यूनियन को हम यहाँ पर टाइट करेंगे। ये टाइट करने के बाद वैक्यूम के लिए बेसिकली जो हमारी गेज होती है, लो प्रेशर गेज इस्तेमाल की जाती है। लो प्रेशर गेज 0 से लेकर ये 250 PSI तक इसकी जो है लो प्रेशर गेज है, और 0 से पीछे की तरफ -30 इंच ऑफ मरकरी की जो रीडिंग ये दी गई है -30 तक की, ये हमारी वैक्यूम गेज होती है, ठीक है ना। तो 0 से -30 इंच ऑफ मरकरी यानी कि 29.92 इंच ऑफ मरकरी पर जाकर हमारा वैक्यूम मुकम्मल हो जाता है, ठीक है ना। तो गेज हम तकरीबन गालबन 30 इंच ऑफ मरकरी ही हम उसको कहते हैं, ठीक है ना। तो अब हम वैक्यूम पम्प चलाएँगे। तो ये वैक्यूम पम्प हमारा ऑन हो गया। तो यहाँ से ये सकिंग करता है और यहाँ से इसकी कैप लूज़ करने से यहाँ से ये डिस्चार्ज करते हैं। तो यहाँ पर हम जो है गेज की यूनियन टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद अब हम ये देखें कि अब हमारा वैक्यूम पम्प की आवाज़ जो है, साउंड जो है ना वो स्लो है। लेकिन अगर ये वाला वॉल यहाँ से प्रेस हो चुका हो, मतलब इस लेंथ का तल्लक सिस्टम के इंटरनल साइकिल के साथ हो चुका है, तो जैसे गेज को हम खोलेंगे तो इसकी आवाज़ चेंज होगी, क्योंकि वहाँ से जैसे ही ज़्यादा प्रेशर उसको मिलेगा तो वैक्यूम पम्प की आवाज़ एक बार चेंज होगी, हमें पता लगेगा कि वाल यहाँ से प्रेस हुआ है। अगर आवाज़ में, साउंड में कोई फ़र्क नहीं आता तो इसका मतलब है लेंथ का जो अंदर का वाल है वो चार्जिंग लाइन के अंदर वाले वाल को प्रेस नहीं कर रहा, जिससे सिस्टम का इंटरनल तल्लक जो है वो लेंथ के साथ नहीं हो रहा। अब आवाज़ चेंज होगी तो हमें पता चल जाएगा। अब देखें जैसे ही हमने खोला है तो यहाँ से हमारा साउंड जो है ना वो चेंज हो गया। इसका मतलब ये है कि वॉल प्रेस हो चुका है और सिस्टम अंदर से वैक्यूम हो रहा है। तो वैक्यूम करने के लिए वैसे ये हमारे वैक्यूम पंप जो है ये 10 मिनट में वैक्यूम तकरीबन मुकम्मल कर लेते हैं। तो हम मज़ीद अच्छा बेहतर रिज़ल्ट के लिए जो है ना 25 से 30 मिनट इसको वैक्यूम करते हैं। तो बस ये प्रोसेस है हमारा वैक्यूम का। और अब हम वैक्यूम मुकम्मल होने के बाद फिर हम आपको गेज दिखाएँगे और उसके बाद जो है ना फिर हम गैस चार्जिंग करेंगे, ठीक है ना। अब जो है ना ये वैक्यूम जो है हम तकरीबन हमारा आधा घंटा गुजर चुका है, तकरीबन हम आधा घंटा वैक्यूम करते हैं, ठीक है ना। वैसे तो इस वैक्यूम वेब से 10 मिनट में वैक्यूम मुकम्मल हो जाता है, लेकिन मज़ीद बेहतरी के लिए हम मैक्सिमम जो है ना आधा घंटा वैक्यूम करते हैं। अब इसकी गेज की सुई जो है ना आपको -30 पर नज़र आ रही है, एक्यूरेट -30 पर, ठीक है ना। तो -30 इंच ऑफ मरकरी पर जाकर हमारा वैक्यूम मुकम्मल हो जाता है। लेकिन टेक्निकली सवाल के अंदर जो है वो 29.92 इंच ऑफ मरकरी पर हमारा वैक्यूम मुकम्मल हो जाता है, यानी कि 30 पर, ठीक है। तो ये हमारी गेज जो है इस टाइम बिल्कुल 30 पर है।
इसलिए हमारा सिस्टम में मुकम्मल वैक्यूम हो चुका है। अब वैक्यूम मुकम्मल होने के बाद सबसे पहले हम गेज को बंद करेंगे, ठीक है ना। गेज को बंद करने के बाद जब गेज हमारी बंद हो जाएगी, अब हम वैक्यूम पंप को बंद करेंगे। अब जो ये वाली लेंथ है हमारी, यहाँ से हम वैक्यूम पंप से खोल लेंगे, ठीक है ना। तो वैक्यूम पंप से खोलने के बाद अब वैक्यूम पंप का काम ख़त्म हो गया। अब जैसे ही ये वाली लेंथ हम वैक्यूम पंप से हटाएंगे तो ये वाली गेज यहाँ तक तो बंद थी ना, अब इस लेंथ के अंदर यहाँ पर एयर जगह ले लीजिए, क्योंकि अंदर खला पैदा हुआ होता है। जैसे ही हम उसको वैक्यूम पंप से उतारते हैं तो एयर यहाँ पर अपनी जगह बना लेती है और एयर जो है ना हमारी इस लेंथ के अंदर आ जाती है, ठीक है ना। तो फिर इस जो एयर है सिस्टम में रेफ्रिजरेंट डालने से पहले इस एयर का खारिज करना ज़रूरी होता है।